अभी फ़िलहाल हूँ साइट नंबर 63 पे, जिसका फाउंडेशन से लेके स्ट्रक्चर कंप्लीट स्ट्रक्चर का एक वीडियो सीरीज चल रहा था। तो यहाँ पे उसकी स्टेयरकेस कास्टिंग हो रही है और ये हमारी लास्ट स्लैब है। तो लास्ट स्लैब पे हमारी हाफ 50% जो है बीम लग चुका है, 50% लगना और बाकी है। इसके बाद हम स्लैब रेनफोर्समेंट स्टार्ट कर देंगे और ये हमारी सीरीज़ की लास्ट छत है और हमने इसको 3 महीने में कंप्लीट कर लिया। यहाँ पे अगर स्टेयरकेस की बात करें तो लैंडिंग है, लैंडिंग पे कवर ब्लॉक और चेयर बार मस्ट है लगाना। ये ध्यान जरूर रखिए जब भी आप स्टेयरकेस कास्टिंग करें तो उसमें चेयर बार और जो है कवर ब्लॉक जरूर लगे। उसके साथ ही साथ मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ पे कास्टिंग है M25 ग्रेड यूज़ कर रहे हैं 1:1:2 का। ठीक है, तो ये हमारी पूरी प्रोसेस है। थैंक यू सो मच, हैव ए गुड डे।